बिलू को आसती भाविली कि आम मैंने गाई मान किसी सबुज खाद्यर आरेंजमेंट हो तो ये आखु कटा सीजन चलती आम पटे आखु एक्चुअली बहुत प्रचुर परिमाण में चाष कराए तो आखु बिल आखु कटा सरलापर जार तार जो ऊपर पत्र गुरा बड़ी पड़े से सब फकाड़ दिखाँ जमीक ये सब पड़ी मुझे फुटिकिला घंटे 1.5 घंटा पर ये मुझे कलेक्शन कर नहीं जी एबे मु बांधेली सब आखु गज सब रहा आम जो आखु गज कौ आखु पत्र को तो बांधेली एबे जीवा एक्चुअली घंटे 1.5 घंटा परिश्रम पर जो गाड़ी रे रेडी करी चलली घर पर चलली आमर जो गाई जो अच्छा से नुआ ए आखु पत्र खाई कौन तक रिएक्शन रोचे माने तो सान गाई तो पूरा माने देखियो माने संभला हेनी कहीं आखु पत्र टी मीठा अंश थाए एवं जेहेतु टी घास फास जे पाऊना टी ग्रीन खाद्य पाइले मैंने से पूरा रंक झंक हो खाई देखा गोटे खुशी कथा आम मैंने गाई गोरु रखी सेवा कर भी पेट टे चिन्हवाक पड़ो और भल मंद टे बुझा पड़ो।